हेलो फ्रेंड्स, मैं जब और आप देख रहे हैं लैपटॉप वर्किंग। आज मैं आपको बताने जरूर कि कैसे हम पेपर से बहुत मस्त एरोप्लेन बना सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको पेज को ऐसे फोल्ड करना होगा, उसके बाद आपको खोलना है, फिर आपको दोबारा आपको ऐसे फोल्ड करना है, फिर आपको इसको खोलना होगा और उसके बाद इसको आपको ऐसे टर्न कर देना है। तो उसके बाद आपको इसको ऐसे टर्न करना है दोनों साइड से और कुछ इस तरह से इसको बंद करके ऐसे ऐसे दूसरे को भी ऐसे कुछ ऐसे बंद करके ऐसे ऐसे। अब आपको इसको ओपन करना है और अब आपको यहाँ एक साइड तो आपको यहाँ एक साइड लेनी है और इसको ऐसे करके देना है और दूसरी साइड में भी मैं ऐसे ही कर देता हूँ। चलिए फ्रेंड्स, ऐसे ऐसे करके ऐसे आपको ऐसे कर लेना है। उसके बाद आपको इसको फोल्ड करना है और जहाँ से ये टर्न है वहाँ यहाँ से आपको इसको टर्न कर देना है इस तरह से। तो अब आगे अब तो आपका एरोप्लेन बन गया। बस अब आपको इसको टर्न करना होगा इस तरह से। और फिर आपको ऐसे इसको फोल्ड करना है। दूसरी साइड से भी फोल्ड कर देना है इस तरह से ही। इस तरह से आपको यहाँ से भी फोल्ड कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से थोड़ा सा फोल्ड करना है, करता हूँ मैं। आपको ये ध्यान रखना है कि दोनों बराबर हो। अगर आपके दोनों बराबर नहीं हुए तो आपको ये जगह आपकी दोनों बराबर नहीं हुई तो आपका प्लेन इतना अच्छा नहीं बनेगा। इसको फोल्ड करता हूँ। आप बराबर करने के लिए इस ट्रिक का भी यूज कर सकते हैं। अब आपको इसको इस दूसरी साइड से भी फोल्ड कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स, हमारा एरोप्लेन बन चुका है। तो अब मैं आपको एक बार इसका आप घर में बना के देखिए, बहुत अच्छा बनता है और बहुत अच्छा उड़ता है ये एरोप्लेन। एक बार बना के ज़रूर देखिएगा। तो थैंक यू फ्रेंड्स मेरी वीडियो देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।